तो वही। अरे भाई साहब, अभी तो एंट्री भी नहीं ब्लॉग की। तो क्या हाल है सबके, इट्स फाल्कन 017। तो स्वागत है आपका मेरे छोटे से यूट्यूब चैनल में। गाइस बहुत सालों बाद, बहुत सालों का बहुत महीनों बाद अपना व्लॉग आ रहा है। तो गाइस बहुत महीनों बाद अपना व्लॉग, बहुत महीनों मतलब एक या 1.5 महीने बाद अपना व्लॉग आ रहा है। तो गाइस थोड़ी सी मेहरबानी करना, अपना प्यार दिखा देना। और स्पेशल मैं व्लॉग के लिए आज बाहर नहीं निकला हूँ। मैं नॉर्मली ऑफिस जा रहा हूँ, वो भी आज संडे है, इसलिए मैं कहा कोई बात नहीं, इसी बहाने व्लॉग भी बन जाएगा अपना राइडिंग। तो बाइक की हालत भाई, मीटर को देख के पता लगा सकते हो, बाइक की हालत एकदम खस्ता है। अरे चाचा कार वाले, इस हेलमेट का भाई वाइजर लगा के भाई साहब एकदम व्यू तो अच्छा दिखता है, लेकिन जो भैया लोकल हेलमेट पहनने का मजा है ना, वो महंगे वाले पहनने में मजा नहीं है। साइड का दिखता नहीं है भाई। तो पूरी मुंडी घुमानी पड़ती है साइड का देखने के लिए। और पीछे वाले शीशा कब तक देखेंगे भाई, थोड़ा सा तो मुंडी घुमानी पड़ती है, लेकिन इसमें ज़्यादा। ये भाई ये मेरा लॉजिक है, बाकियों का पता नहीं। भाई चाचा रुक जाओ। भाई साहब कैमरा लगा के निकलो तो लोग बाग भाई कार्टून समझते हैं। कौन सा कार्टून आ गया है। अब मुझे नहीं पता रिकॉर्डिंग कैसी हो रही होगी, बस मैंने कोई चेक नहीं कर रिकॉर्डिंग करके पहले से, बस मैं लगाया और मैं निकल गया। मैं कहा 1 महीने बाद मैंने कैमरा निकाला, हेलमेट निकाला, कैमरा निकाला, वो सॉरी 1 महीने बाद मैंने कैमरा निकाला और बस मैंने लगाया, फिक्स किया, बस मैं निकल गया। मैंने ट्रायल वगैरह कुछ किया ही नहीं, चेक किया ही नहीं कि हाँ कैसी होती है रिकॉर्डिंग कैसी नहीं, क्योंकि शायद उसमें जो सी टाइप जो होता है पिन, उसमें शायद जंग वगैरह लग गई थी पानी की वजह से। बहुत पहले उसमें पानी की छींटें आ गई थी ना, इसलिए।
सब रिकॉर्डिंग व्लॉगिंग के वक्त समझ नहीं आता भाई क्या बोलें क्या ना बोलें। भाई मैं तो बहुत कंफ्यूज हो जाता हूँ, सामने देखूँ यस बाइक वगैरह जो इधर उधर बाइक साइड कट मार के निकल जाते हैं उनको देखूँ, या सोचता हूँ बोलूँ क्या मैं। तो क्योंकि बाइक चलाते वक्त मल्टीपल काम एक साथ करने पड़ते हैं। अभी कैमरे की तो रोज की आदत है नहीं जो मुझे आदत पड़ जाए। कोई नहीं, धीरे धीरे सिक्की भी आदत डाल ही लेंगे। मीटर जो है भाई, मीटर देखो, मीटर का जो गार्ड है स्क्रीन गार्ड ये भी चेंज कराना है। गंदा हो गया भाई, गंदा। एक तो उसके अंदर बबल बन गए हैं, बबल के अंदर पानी घुस गया, पानी के अंदर धूल मिट्टी घुस गई। तो देखो ये ऐसा कुछ दिख रहा है। चेंज कराना है, सैलरी आएगी तभी करवा पाएंगे। सैलरी आने के बाद इसकी सर्विस भी करानी है, और जो भी काम होगा सैलरी आने के बाद ही होगा, क्योंकि अभी भाई कुछ नहीं पड़ा मेरे पास, कुछ भी नहीं। इनकम सोर्स सिंगल ही है, वो भी जॉब के भरोसे, बस बाकी कुछ नहीं है। कोई नहीं, धीरे धीरे ही सब कुछ होता है, धीरे धीरे ही करेंगे। नहीं पता भाई, हवा की आवाज़ आ रही होगी या एग्जॉस्ट की आवाज़ आ रही होगी, बस कुछ तो आ ही रहा होगा। दिल्ली के रोड्स आज संडे है, ट्रैफिक कम है, वही यही ट्रैफिक शाम को तिगना हो जाएगा। गाइस मैं अपने ऑफिस के एरिया में पहुंच चुका हूं, तो इस व्लॉग का करते हैं यहीं एंड। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। जय बजरंगबली।